अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है मोहम्मद इजाज़ और आप देख रहे हैं एज फंक्शन यूट्यूब चैनल। तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि कोई भी मोबाइल जो कि चार्ज ले रहा हो लेकिन बैटरी स्टोर ना कर रहा हो तो उसका चार्जिंग वाला ऐसे ही ख़राब होता है या फिर जेक ख़राब होता है। तो जैसे कि फ्रेंड इसमें ना चार्ज जा रहा है लेकिन वो बाइक बिल्कुल जीरो चार्ज बता रहा है, तो इस तरह कोई भी मोबाइल बैटरी स्टोर नहीं करता। तो इसके लिए हम सबसे पहले इसका जैक चेंज करेंगे। अगर जैक से मसला हल हो गया ठीक है, इसका चार्जिंग वाला है तो उसको बनाएंगे। तो चलते हैं, वीडियो को करते हैं स्टार्ट। मॉडल A571L 232 है। A571L तो इसके सर के नीचे की तरफ है। इसकी रिबन को हमने ओपनर की मदद से इसको उखाड़ना है और ये इसके बाद इसको भी उतारना है। इसके बाद हमारे पास ये ट्विज़र होनी चाहिए। हम ये वाला कनेक्शन हटा देते हैं। सर्किट हो गया बिल्कुल अलग और जैक के नीचे की तरफ ओपनर को ऊपर की तरफ खींचना है ताकि ये उखड़ जाए। इसके बाद ये स्पीकर के जंपर हुए पड़े हैं तो इसको भी हटा दिया। सर्किट को फंसाना है बोर्ड के अंदर, सर्किट में फंसा के नट को टाइट कर देना है। इसके बाद हम इसका जेक उतारेंगे। जेक को हम आयरन की मदद से भी उतार सकते हैं और हीट गन की मदद से भी उतार सकते हैं। तो आज हम हीट गन की मदद से जेक को उतारेंगे। तो हमारे पास ये फ्लेक्सिबल ये तो फ्रंट इसका जेक गया बिल्कुल उतर। इसके बाद हम इसके फ्रंट को साफ कर देते हैं। जेक के फ्रंट को सोल्डरिंग वायर के साथ साफ करना है। इसको यहाँ पे इधर घुमाना है। इसके बाद ग्रोज में आयरन को डुबो के इसके ऊपर हल्का ग्रोज भी लगा देना है ताकि वो को ज़्यादा नुकसान नहीं हो। थोड़ा सा पेट्रोल डाल के इसको साफ कर लेते हैं। ये है इसका जैक। इसको निकाला, जैक को निकालने के बाद इसको भी हम सोल्ड करते हैं। इसके पीछे वाले पैंट को सोल्ड करते हैं। पैंट जब सोल्ड हो जाते हैं तो ये बहुत ही अच्छे तरीके से सोल्ड हो जाते हैं और जल्दी ही सोल्डिंग पकड़ लेते हैं और पक्के हो जाते हैं। इसके बाद ऊपर वाले होल से जेक को पकड़ना है और आयरन को घुमा देना है। जेक के ऊपर कट होता है तो यहाँ पे भी हमने इसको काट के ऊपर भी सोल्डरिंग लगा देंगे। ये तो फ्रंट जैक को इस तरह से सोल्ड करके अब हमने चार्जिंग वाले बोर्ड में लगा देना है।
जेक को ऊपर से हीट करके भी हम बिठा सकते हैं, और दूसरा इसको आयरन की मदद से भी बिठा सकते हैं। तो मैं जेक को हीट करके बिठाने की कोशिश करता हूँ, तो अपने तो देखिए। और अब हम इसके फ्रंटों को यहाँ से सोल्ड कर देंगे और इसके फ्रंट को भी सोल्ड कर देंगे और पीछे से भी जेक को सोल्ड कर देंगे ताकि वो पक्का टाइट हो जाए। तो मैं आपको सोल्ड करके दिखाता हूँ। जेक हमारा ओके हो गया है। इसके बाद इसको फ़ौरन ही पेट्रोल के साथ पेट्रोल इसके अंदर डाल के इसको भी साफ कर लेना है, ताकि इसके ऊपर जो भी ब्राउज़र इस्तेमाल हुआ है, जो कुछ भी इस्तेमाल हुआ है, ग्राउंड को हम यहाँ पे भी लगा सकते हैं, पॉजिटिव को यहाँ पे भी लगा सकते हैं। तो ये 5 वोल्टेज पूरा दे रहा है। इस तरह ये बैटरी स्टोर भी करेगा और बहुत अच्छा काम करेगा। हम यहाँ से भी चेक कर सकते हैं। जब भी मीटर में 5 वोल्टेज पूरा करंट आएगा तो 4 वोल्टेज बैटरी लेता है, तो वो बहुत ही अच्छे तरीके से इसको फुल करेगा। चार्जिंग वाले रिबन को ओके कर दिया है। इसके बाद यूज़र के साथ पकड़ के ये उठा हुआ नहीं होना चाहिए। सारे क्लिप इसके फिक्स अपनी अपनी जगह पे बैठ जाने चाहिए। ये तो फ्रेंड सारे नट लगाने के बाद हमें बैटरी को लगा के चेक करना है कि ये कितना वोल्टेज दे रहा है। ये तो फ्रेंड आप मोबाइल ना बैटरी में तकरीबन 1 वोल्टेज चारे ले रहा है। जब मोबाइल बैटरी में 1 वोल्टेज चारे लेगा तो वो तकरीबन घंटे से 1.5 घंटे में फुल कर देगा। तो ये सप्लाई हम हर मोबाइल को ऐसे चेक कर सकते हैं कि कोई मोबाइल कितना करंट ले रहा है, दे रहा है, और इसमें कोई मसला हो रहा है।